यह बेचारी तोता मां बनने वाली होती है, लेकिन तोता को अंडे देने के लिए कहीं जगह नहीं मिलती और तोता के अंडे देने का समय बहुत नजदीक आ जाता है। इसलिए तोता गांव छोड़कर जंगल चली जाती है और जंगल में घोंसला बनाकर रहने लगती है। और फिर तोता अंडे देती है, जिनसे कुछ दिनों बाद बच्चे निकल आते हैं और फिर तोता अपने बच्चों के लिए खाना लेने जाती है। तभी अचानक जंगल का खतरनाक भालू आकर बेचारी तोता पर हमला कर एरर देता है। इधर तोता के बच्चे भूख के कारण चिल्लाते हुए अपनी मां को ढूंढने लगते हैं। बच्चों को अपनी मरी हुई मां मिल जाती है और बच्चे अपनी मां को देखकर बहुत रोते हैं। संगीत।